झरना है पास में भाई, लंबा 50 मीटर आगे पे मैं बता रहा हूँ। रास्ता पर चलते हुए हेलो गाइस, हम लोग पहुंच चुके हैं रीवा वाटरफॉल और यहाँ का आपको नज़ारा दिखाते हैं। चंडीगढ़ शिमला वाले रास्ते से एक कट है जो आता है नीचे की तरफ। ये जो है ये रीवा वाटरफॉल है। यहाँ पे सारी सब कुछ ठीक है, लेकिन यहाँ पे जितने भी पर्यटक आते हैं उनसे बस एक ही शिकायत है, कृपया जब भी वो यहाँ आए, अगर लाइफ को अगर एंजॉय कर रहे हैं करें, वो जितना करना है एंजॉय करें, लेकिन बस ये गंदगी को ना फैलाएं। देखना पीछे कितनी गंदगी है, ये बहुत गलत करते हैं। इसलिए आशा करता हूँ आप ऐसी गलती ना करें। जो भी कचरा, जो भी सामान यूज करने के बाद जो भी बचता है उसको अपने साथ ले जाएं। किसी भी डस्टबिन में या कहीं भी वो डाल दें, लेकिन ऐसी जगह ना डालें। आशा करता हूँ आप ये नीचे हम वाटरफॉल पे जा रहे हैं। अभी तो हम रास्ते में ही हैं, यहाँ हमने गाड़ी पार्क की है। यहाँ से 2-3 मिनट का रास्ता है पैदल का और हम वाटरफॉल पहुँच रहे हैं अभी। और वाटरफॉल पहुँच के फिर आपको वाटरफॉल दिखाते हैं। यहाँ बहुत अच्छा नज़ारा है, ये पहाड़ियों का व्यू है। इस वाटरफॉल का नाम है रीवा वाटरफॉल और यहाँ से कुछ ही दूरी पर है मोहन शक्ति मंदिर, काफ़ी अच्छा बना हुआ है। वहाँ भी पहुँच के मैं आपको दिखाता हूँ। वहाँ पे दर्शन करने के लिए बहुत अच्छी जगह है। तो बाकी मिलते हैं अभी वाटरफॉल पे। यहाँ झरना है पास में भाई, लंबा 50 मीटर आगे पे मैं बता रहा हूँ। इसमें गिट्टी घुस रही ना, तो लंबा जाएगा भाजी। हमने कितना लंबा है। जूते चेंज कर चुके हैं झरने जाने के लिए। मात्र 2 अब किलोमीटर हम वहाँ पर जाके स्विम करेंगे। इसका घुटना रह गया होटल के वॉशरूम में। किसका? महंगा। ये रहा मेरा। अच्छा, मिल गया। ये रहा, ठीक है ना। ये दूसरा घुटना है। नहीं, ये नहीं, यही है। यही है। हाँ, एक पहना एक ये लगा था। ये बिना चलो बिना के आओ आओ। ये पौधा जो आप देख रहे हैं जंगली पौधा है। जंगली पौधा इसे कहते हैं। साल से लग गया तो फल उखाड़ लो। और ये मैंने क्रॉस करी है तुम्बा वैली। रास्ता पर चलते हुए, पहाड़ी रास्ते पर चलते हुए हम लोग आओ आओ। 8 दिनों से इस गुफा के अंदर मैं छुपा हुआ था। इस गुफा को ढूंढने में 4 दिन लग गए। मैं आज 4 दिन ढूंढ पाए इस गुफा को। 4 दिन से हम इसके 4 दिन 4 दिन से अंदर। आओ आओ आ जाओ। आते रहो आते रहो। कमॉन कमॉन बेबी कमॉन। जूते पहने हुए फिसल गए। कहाँ चप्पल पहन के आओ। बेबी कम कम कमॉन बेबी कम कम गोप्रो कम कम। और हमारे पुष्पेंद्र भाई यहाँ से डाइन मार के मारेंगे। और कूदते हुए पुष्पेंद्र भाई ज्यादा हाई स्पीड नहीं मार रही है डाइन। अभी बजा रहे हैं। साला फुल साइड खत्म हो जाएगी। बहुत अच्छा लग रहा है। हमने एक कर दी है।
ये बोलना लिखी हमने अपने आप को रिफिल भी किया था। I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, isn't that? Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that generates. मेरे बैग ले ले, ओए बैग ले लियो। देखो एक दूसरे की मदद तो करनी पड़ती है। बैग लिया हमने, ये हमारी जान लेंगे अभी। बुरा भी है ना। आओगे आप? मैं आऊँगा तुम चलो। चलना कैसे रहेगा भाई तुमसे? ये भद्रकाली आप तो इसको काट दो। पहले हमारा यहाँ पर दिक्कत होगी आपको। एक दूसरे का हाथ ही साथ है। हिमाचल प्रदेश की वादियों में ये है तीन फाइटर। Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages of vacant. Modern kingdom for the taking. ऐसा हो सकता है शायद मेरी आवाज कम आ रही हो। आपको यहाँ रीवा वाटरफॉल पे आके कैसा लग रहा है? सर बहुत अच्छा लग रहा है। यहाँ का रास्ता कैसा लगा? सर बहुत ज्यादा सुंदर पूरा आप लोग ये है रीवा वाटरफॉल, जैसे आप देख पा रहे हैं। और ये हम काफी इंजॉय कर रहे हैं। खतरनाक है और खतरनाक नहीं, सावधानी हटी दुर्घटना घटी। काफी मुश्किल है और यहाँ पे खास तौर से काफी मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं। अब सुनो, भैया एक ये और आगे बढ़ो और ठीक है। और आगे ये हो जाना, एक ये नहीं ये नहीं पकड़ो। रुक गया भाई भाई दूसरा यहाँ पे